नारुतो बचपन से एक होकागे बनना चाहता था और फ्यूचर पे वो बनता भी है। होकागे बेसिकली 5 ग्रेट निंजा विलेज के लीडर्स को कहा जाता है, लेकिन क्या तुम जानते हो इस तरह ओरोचिमारू भी एक निंजा विलेज का लीडर है। आकात्सुकी को छोड़ने के बाद ओरोचिमारू ने साउंड विलेज को बनाया, जहाँ पे बाहर से निंजास आके अपने लाइफ का पर्पस ढूंढ सके। बट इन रियलिटी साउंड विलेज पे ओरोचिमारू ह्यूमन एक्सपेरिमेंटेशन और अपने फॉलोअर्स को ट्रेन करता था। 4th ग्रेट निंजा वार के बाद फाइनली साउंड विलेज को एज एन एक्चुअल विलेज एस्टेब्लिश किया जाता है। इवन मित्सुकी वहाँ से ही एज ए ट्रांसफर स्टूडेंट लीव विलेज पे आया है।